हेलो गाइस, मेरा नाम है राहुल। आप देख रहे हो WT राहुल यूट्यूब चैनल। ठीक है। तो इस वीडियो में यूट्यूब शॉर्ट्स को रोस्ट करने वाला हूं। अगर आप यूट्यूब शॉर्ट्स देखते हो तो आपको ये भी वीडियो बहुत पसंद आएगा, और तो आपने क्लिक कर ही दिया है तो आपको वीडियो देखना है, तो भाई देखो। गजब बेइज्जती है। पापा पुलिस। रुक। लाइसेंस कहाँ है? लाइसेंस है सर। सर इसने हेलमेट नहीं पहना है। बबलू, मम्मी को फोन कर। नीचे उतर। हेलो मम्मी। भाई ये मोबाइल कहाँ से आया भाई? इसके छोटे छोटे पैंट के जेब में तो भाई मोबाइल फिट ही नहीं हो सकता भाई। ऐसे कुछ भी थोड़ी दिखा सकते भाई। थोड़ा सा भाई दिमाग लगाओ ना भाई। भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। हाँ बोल बबलू। पापा को पुलिस ने पकड़ लिया है, कुछ करो ना। रुक, मैं कुछ करती हूँ। लगा आउट बेट। और ये कहाँ से आ रही है भाई? इसके बगल में ही घर था क्या? और भाई वो तो उठ बैठ भाई, एक भी अभी उठ बैठ लगा ही नहीं पा भाई। इतने जल्दी ये कपड़े बदल के भी आ गए। वाह दीदी, वाह दीदी। कुछ भी भाई, थोड़ा सा तो शर्म करो भाई, थोड़ा सा तो दिमाग लगा भाई। कुछ भी ऐसे दिखाओगे क्या? मैडम आप कौन? मैं इस एरिया की नई IPS हूँ। उसको छोड़ दो, शरीफ आदमी है। ठीक है मैम। थैंक यू मैडम। कैसा शरीफ आदमी है जो कि हेलमेट नहीं लगाया है भाई? पुलिस को थोड़ा पूछना चाहिए ना कि भाई कैसा शरीफ आदमी है, हेलमेट नहीं लगाया भाई। हम दारू पीना थोड़ी हम टेस्ट कर रहे हैं भाई। और आपके क्या रिश्ता है इसके साथ, ये तो पूछना चाहिए था। बात तो सही है। और पीछे ये गोलमाल सॉन्ग क्यों लगा रखा है भाई? गोलमाल तो हमारे साथ हुआ है भाई, कुछ भी दिखा के। आज मैं दीदी को सरप्राइज देने जा रहा हूँ, देखते हैं दीदी का क्या रिएक्शन रहता है। चलो। फूलों का, तारों का, सबका कहना। सरप्राइज। भाई तुम पागल वागल हो क्या? अभी सफाई की थी। सरप्राइज सरप्राइज, पूरा घर गंदा कर दिया। अभी से साफ कौन करेगा? हाँ चल जाके झाड़ू लेकर आओ। कुछ भी कर लूं, तुम कभी खुश नहीं हो सकते। चुप करो भाई ये कुछ भी रियल नहीं करते भाई। ये अच्छे से भाई इस लड़की का रियल रिएक्शन लिया जा सकता था, बट नहीं, इसको भाई स्क्रिप्टेड वीडियो ही बनानी है भाई। क्या तुमको सच में लगता है कि भाई ये इसका रियल रिएक्शन है? मतलब ये सच में ये हुआ है? घंटा भाई, ये स्क्रिप्टेड वीडियो है भाई। मगर भाई ये चाहते तो भाई ये मतलब अच्छे से रियल रिएक्शन ले सकते थे, बट नहीं, इनको अच्छे से कॉमेडी वीडियो बनाना है भाई। और हम जैसे गांडू भी भाई ये वीडियो अच्छा लगता है। पता है ये सब स्क्रिप्टेड है, पर भी भाई हम गांडू ऐसे है तो भाई हो गांडू से नहीं छोड़ेंगे भाई ऐसे वीडियो। जाने नजरों से, हाँ तेरी नजरें मिलाए, उड़े उड़े तेरे पीछे जाए ऐसे, अब ना तू मुझे सता। जब भाई ये लड़का उसके कंधे में हाथ रखने के लिए हाथ उठाया तब भाई ये बैठ गया। तो भाई हम ऐसे में हम क्या करते भाई? ऐसे में हम हाथ नीचे कर लेते, पर नहीं भाई, ये भाई ऊपर ही रखा। क्योंकि भाई लड़की आएगी फिर भाई कंधे में हाथ रखेगा। और भाई ये जो लास्ट में भाई चल के जाते हैं, वो कहाँ जाते हैं भाई? अबे मुझे क्या पता, मुझसे पूछे जा रही है बार बार। तो भाई आप इमेजिन करो कि भाई ये सब रियल में हो रहा है, मतलब कोई वीडियो वगैरह शूट नहीं हो रहा है। तो भाई आप लड़की का हाथ पकड़े और भाई चल दिए। ठीक है। कहाँ जाओगे भाई? धीरे से चलो और भाई बातचीत करो भाई। ये होगा रियल में, बट भाई ये सब तो नहीं होगा कि भाई हाथ पकड़े और भाई पूरा हीरो की तरह स्लो मोशन में चल दे भाई। रियल लाइफ में ऐसा थोड़ी होता है भाई। ये सब क्यों भाई ऐसे दिखाते हैं भाई, जो कि रियल लाइफ में होता ही नहीं है। पता नहीं। जूस पिला दो, मौसमी का। तेरी माँ का बहुत सारी। वाह भाई वाह, क्या रोस्ट किया है भाई। अभी हम इस रोस्टर का रोस्ट करेंगे। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। तो भाई ये क्या रोस्ट है भाई? गाली दो भाई, 2 गाली दे दिया भाई। गाली से रोस्ट थोड़ी होता है भाई, कुछ बोला नहीं, सिर्फ 2 गाली दे दिया। 2 गाली से रोस्ट हो गया। अबे तू थोड़ा सा बहन का मादार कैसे चुट से रोस्ट बनाया है भोसड़ी। तो मैंने तो भाई कुछ वर्ड्स भी बोले भी अंदर। उड़े उड़े तेरे पीछे जाए ऐसे, अब ना तू मुझे सता रे, कहाँ चल दूं ये बता रे, चुनरी चमके ही जाए रे, हाय रे। दिल की तमन्ना कि तेरा मैं साथ दूं, सीना तमान लगे लाजवाब, तू दिल की किताब में लिखा नाम तेरा। इस दुनिया में कोई आदमी नहीं है कि जो ये धोखा दे देता भाई इसको ही चूज करना पड़े। और भी कई सारे हैंडसम लड़के हैं जो तुम चूज कर सकते, लेकिन तुमको ये नहीं मिला तो इसी चोमू को ही क्यों चूज करना है? मुझे क्यों तोड़ा? मैं ना रात हूँ, मैं ना दिन हूँ।
से जग पे डरने की जरूरत नहीं, पानी नीचे है। ये अपना वर्कआउट छोड़ के ये क्या करने लगे भाई? हाँ तुम भाई इंस्टाग्राम ये सब कुछ वगैरह नहीं चलाते, तुम्हें ज्यादा नॉलेज नहीं है भाई कि आज के जमाने में ये सब भाई मौत का खेल खेल रहे हो ना। ये मौत का खेल नहीं, ये मुत का खेल बन चुका है। सुनती है गाना ले ले पॉन्स का 12 लड़के साथ घूमे तेरा बॉयफ्रेंड कौन सा वो जिसके डोले शोले वो जिससे मन मेरा डोले वो जो मुझे प्यार करेगा वो करेगा हले हले। वाह भाई वाह, जब भाई वो जेब फाड़ के मोबाइल अंदर रख रही थी तब तो पता नहीं चला, और जब वो धीरे से निकाल रही है तो भाई पता चल गया, और भाई ऊपर से एक मार भी दिया। सुनती हूँ गाना ले ले पॉन्स का। भाई इस टाइम पर कोई इतना शांत कैसे हो सकता है भाई? उसे एक थप्पड़ मार बोलना बहन के भाई मेरा मोबाइल मेरा दोस्त ने भाई रख दिया। वो ज्यादा से ज्यादा क्या बोलेगा भाई? ओ सॉरी तो बोलेगा। ओके ओके थैंक यू। वो नहीं कर सकते तो अपनी दोस्त को मार और भाई जल्दी मेरा मोबाइल आया बोलना। भाई इस टाइम पर इतना कोई शांत कैसे रोकता है भाई? अपनी मोबाइल जा रहा है भाई, पता नहीं कितने रुपए का होगा। ये लोग तो भाई आईफोन चलाते हैं भाई। पे ढाए जाने नजरों से हाँ तेरी नजरें मिलाए उड़े उड़े तेरे पीछे जाए ऐसे अब ना तू मुझे सता रे कहाँ चल दूँ ये बता रे चुनरी चमके ही जाए। भाई ये वही तक तो आए थे भाई जब ये लड़की चश्मा लगाई और उस लड़के को पकड़ के ले जाए भाई, तब भी वो वही थे। तू समझा? हाँ नहीं तू समझा नहीं। और भाई ये लड़का उस तरफ था भाई, अब इस तरफ कैसे आ गया भाई? ये इतना आलसी है कि भाई जब इनका गलती होता है ना तब ये रिटेक भी नहीं लेते। देखो इतना सारा गलती है भाई, एडिट करते हुए नहीं देखा भाई, और एक बार रिटेक नहीं कर सकते थे भाई। नहीं ये रहे 100 रुपए, ये मैंने रखे इधर, अब तू भी 100 रुपए रख। ये ले, ये 100 रुपए और ये 100 रुपए हो गए 200 रुपए। ये ले 150 रुपए, ठीक है। शुरुआत में तूने दिए थे 100 रुपए, अभी तेरे पास 150 है, इसका मतलब 50 तूने कमाए। मैंने तेरे को दिया 150 रुपए, अभी मेरे पास है 200 रुपए, इसका मतलब 50 मैंने भी कमाए। अरे भाई ये ऐसे बताते हैं कि भाई दिमाग चकरा जाता है। अगर आपका दिमाग भी चकरा गया तो मैं आपको बता देता हूँ। शुरुआत में भाई ये 100 रुपये लाया, यह भी 100 रुपये लाया भाई, दोनों का हुआ बराबर। लेकिन भाई ये एक्स्ट्रा भाई 150 रुपया लाया, मतलब इसके तरफ से टोटल भाई 250 रुपये आया। और भाई इसको तो भाई 150 रुपये मिल गया, जो कि भाई ये 100 रुपये लाया था और 150 रुपये मिल गया, तो भाई ये 50 रुपये कम आया। बट भाई ये तो भाई टोटल भाई 250 रुपये लाया था, पर भाई ये सिर्फ 200 ही लेके जा रहा है, मतलब भाई ये 50 रुपये कमाए ना भाई, ये से 50 रुपये तो गवाया भाई। सारी उम्र में जो कर जा बड़े आ रहा तेरे पीछे ये जिंदगी सर्कस हो गई। तो वीडियो हो गया खत्म, हेट करने की कोई जरूरत नहीं उनको या मुझे। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो क्या करना है आपको पता ही है। तो चलो मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।